जोहार, ये एलजी का टॉप लोड वॉशिंग मशीन है। इस पे वॉश स्पिन रेंज कुछ भी लगाते हैं तो पी एरर शो करता है। डिस्प्ले पे आपको एरर दिख रहा होगा। अभी हम पीछे का ढक्कन इसका खोलेंगे। उसके बाद हम इसका प्रेशर सेंसर पे सप्लाई चेक करेंगे, उस पर सप्लाई आ रहा है कि नहीं। ये देखिए आप, सप्लाई आ रहा है। इसका मतलब पीसीबी और वायरिंग अपना ओके है। प्रेशर सेंसर चेंज करेंगे, इसका प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा। प्रेशर सेंसर नया फिट करके बॉडी वॉडी पैक करके स्टार्ट करके देख लिए, देखिए वॉश चलने लगा है। अब मशीन ओके हो गया है। अगर आपको भी सर्विस चाहिए तो आप हमें कॉल कर सकते हैं। थैंक यू सो मच।